क्या आप आईफोन 6 या फिर आईफोन 6s यूज़र हैं और अचानक से आपके आईफोन टर्न ऑफ हो गया है? आप बहुत कोशिश करने के बाद भी इसे टर्न ऑन नहीं कर पा रहे हैं। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कैसे आप इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। इसके लिए सबसे पहले आपको जो करना है, आपके आईफोन 6 या 6s के पावर बटन को और उसके साथ साथ होम बटन को टैप करके होल्ड करके रखना है जब तक कि स्क्रीन पे एप्पल लोगो अपीयर ना हो। इस तरीके से आपको अपने आईफोन को फोर्स स्टार्ट करने की कोशिश करना पड़ेगा। अगर इसे भी आईफोन टर्न ऑन नहीं होते हैं तो आपको फॉलो करना है दूसरा सोल्यूशन। इसके लिए आपको जो करना है, आप अपने आईफोन को चार्जर के साथ कनेक्ट कर ले। ज़्यादातर आईफोन ही बंद हो जाने के बाद चार्जर के साथ कनेक्ट करने से वो टर्न ऑन हो जाते हैं। लेकिन अगर इससे भी आपके फ़ोन टर्न ऑन नहीं हुए हैं तो शायद आपके फ़ोन का जो बैटरी है वो फुल्ली ड्रेन हो चुके हैं। तो इसके लिए आपको इसे ओवरनाइट चार्ज करना है। इससे आपके फ़ोन टर्न ऑन हो सकते हैं। अब तक के सलूशन से अगर आपके प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हुए तो आपको जो करना है, आपका आईफोन का पीछे की तरफ जो कैमरा और फ्लैश है उसके नीचे की तरफ जो एरिया है वहाँ पे आपको ऐसे करके उंगली से ज़ोर ज़ोर से प्रेस करना है। बहुत सारे लोगों ने ये कहा है कि ये करने से उनका प्रॉब्लम सॉल्व हो चुके हैं। दोस्तों, अगर अभी भी आपका प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हुए तो आपको जो करना है, आपके आईफोन को कंप्यूटर के साथ कनेक्ट करना है और कनेक्ट करके आपको अपने फ़ोन को रिकवरी मोड पे ले जाना है और फ़ोन का जो सॉफ्टवेयर है उसे आपको रीस्टोर कर लेना है। यहाँ पे आपको फ़ोन का सॉफ्टवेयर को रीस्टोर करने से पहले एक बार पूरे फ़ोन का बैकअप ले लेना है, क्योंकि रीस्टोर करने के बाद आपके फ़ोन के सारे डेटा इरेज हो जाएंगे। अगर आपके फ़ोन पे कोई हार्डवेयर इशू ना हुए हो तो इससे आपका प्रॉब्लम ज़रूर सॉल्व हो जाएंगे। लेकिन इससे भी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हुए तो आपको एप्पल केयर के साथ कांटेक्ट करना है और आपको फ़ोन को फिक्स कर लेना है। उम्मीद करते हैं हमारे ये वीडियो आपको अच्छे लगे होंगे। मिलते हैं अगले वीडियो पे, तब तक के लिए अलविदा।